सो हे गाइस, अगर आप भी अपने वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट, वीडियो बैकग्राउंड और बहुत कुछ डाउनलोड करना चाहते हैं, तो अगर आपको कोई अच्छी साइट नहीं मिली है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट बताने वाला हूं, जो कि आप अपने वीडियो के लिए अपने कैटेगरी अनुसार वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में बिना किसी कॉपीराइट के। तो चलिए शुरू करते हैं और ये कौन सी साइट है इसके बारे में जान। तो दोस्तों, ये Mickey.com वेबसाइट है, जहां से आप अपने कैटेगरी अनुसार वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं और यहां से आप साउंड इफेक्ट और बहुत कुछ इंट्रो, टैबलेट और म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हैं। तो कैसे डाउनलोड करना है, चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जस्ट आप वहां से क्लिक करेंगे तो इस साइट पर चले आएंगे। यहाँ से आपको ये वीडियो वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, जस्ट आपको वीडियो पर क्लिक करना है। तो यहाँ से बहुत सारे कैटेगरी आ जाएंगे। आपको जिस भी कैटेगरी का वीडियो डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से इसको क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर बहुत से 4K वीडियो मिल जाएंगे बिना कॉपीराइट के। आप यहाँ से इनको डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी वेबसाइट है। और यहाँ से अगर आप बैकग्राउंड के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे आप अपने वीडियो को बना रहे हैं, उसको बैकग्राउंड देना चाहते हैं वीडियो को, तो यहाँ से आप वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी यहाँ से आपको वीडियोज मिल जाएंगे। अगर आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आपको चाहिए, जस्ट आप यहाँ पे इसको टाइप भी कर सकते हैं। तो आपको उस कैटेगरी के वीडियो आप यहाँ से मिल जाएंगे। जस्ट मैंने टाइप किया है, देखिए यहाँ पे आप उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियो आपको उस कैटेगरी के मिल जाएंगे। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ से फुल HD पर क्लिक करके यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। जस्ट आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये डाउनलोड भी हो जाएगा। आप ये वीडियो कहाँ आप यूज कर सकते हैं, जस्ट आप मिक्सी स्टॉक वीडियो फ्री लाइसेंस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं यूट्यूब वीडियोज के लिए आप यूज कर सकते हैं, सोशल मीडिया वीडियो पोस्ट के लिए यूज कर सकते हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग, एजुकेशनल पर्पज और म्यूजिक वीडियो, कमर्शियली या प्रोजेक्ट और फिल्म मेकिंग के लिए भी आप इनका यूज कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के। तो यहाँ से आप डाउनलोड करके इसको आप वीडियो में यूज कर सकते हैं, अपने यूट्यूब वीडियो में। जस्ट आप म्यूजिक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने वीडियो को बैकग्राउंड में कोई म्यूजिक देना चाहते हैं तो भी यहाँ से आप फ्री ऑफ बिना किसी कॉपीराइट के यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और साउंड इफेक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से साउंड इफेक्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे हम किसी वीडियो के थोड़े से क्लिप्स में कुछ दिखाना चाहते हैं, तो बीच में कुछ साउंड इफेक्ट देना चाहते हैं, तो वो भी हम यहाँ से डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। जस्ट आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए जैसा आपको अभी साउंड सुनाई दे रहा है, तो ऐसा ही साउंड आप यहाँ से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। जस्ट आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं जो भी आपको साउंड इफेक्ट चाहिए। और यहाँ पर टेम्पलेट पर जस्ट आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर तो कैटेगरी खुल जाएगी, जैसे ये आफ्टर इफेक्ट, फाइनल कट प्रो और DaVinci Resolve। इसमें आपको बहुत सारे ऐसे कैटेगरी मिलते हैं। जैसे आप अपने वीडियो के लिए इंट्रो बनाना चाहते हैं तो जस्ट आपको यहाँ से इंट्रो के लिए भी आपको बहुत सारे वीडियोज मिल जाते हैं। जस्ट आपको उनको डाउनलोड करना है और उस सॉफ्टवेयर में चले जाना है जिस सॉफ्टवेयर का भी ये इंट्रो डाउनलोड करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं इस टेम्पलेट पर क्लिक किया, आफ्टर इफेक्ट पर क्लिक किया, तो आफ्टर इफेक्ट में बहुत सारे ऐसे आपको इंट्रो मिल जाएंगे। जैसे देखिए ये एनिमेशन बहुत ही अच्छा लग रहा है। जस्ट आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड फ्री पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद ये एक जिप फाइल में डाउनलोड होगा। तो आप इसको कैसे, जैसे आप अपना इसको इंट्रो बनाना चाहते हैं तो इसको कैसे बना सकते हैं, आप यहाँ पे इस पर क्लिक करके हाउ टू यूज दिस फाइल, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसके बारे में आपको कुछ आर्टिकल्स मिल जाएंगे। यहाँ से आपको इनको रीड कर सकते हैं। इसमें ये बताया गया है कि किस तरह से आप इनको इस सॉफ्टवेयर में ले जाकर इसको आप इसमें एडिटिंग कर सकते हैं, अपने अनुसार इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आप इसको रीड कर लीजिएगा। नहीं समझ में आता है तो आप यूट्यूब वीडियो भी देख लेंगे, तो आपको वहाँ पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे इसमें किस तरह इसको हम कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आप अपने अनुसार यहाँ से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे मैं टेम्पलेट पर क्लिक करता हूँ, अब फाइनल कट प्रो पर क्लिक करता हूँ। जैसे तो आप फाइनल कट प्रो पर मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पे जो भी फाइनल कट प्रो अगर आप सॉफ्टवेयर यूज करते हैं तो अब यहाँ से कोई भी वीडियो डाउनलोड करके फाइनल कट प्रो सॉफ्टवेयर में जाके आप एडिटिंग भी कर सकते हैं अपने अनुसार। जैसे अभी आप चाहें इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे ये एक इंट्रो है, तो जस्ट आप इंट्रो यहाँ पे कर्सर ले जाके इसका रिव्यू भी देख सकते हैं कैसा ये आपको शो करेगा। तो ये आप नहीं हो रहा है, जस्ट आप इस पर क्लिक करेंगे तो जस्ट इसको
इस तरह से डाउनलोड भी करके देख सकते हैं। तो ये इस तरह कुछ आपको देखने को मिलेगा। ये आफ्टर इफेक्ट का है। जैसे अगर आप आफ्टर इफेक्ट सॉफ्टवेयर अगर आप यूज करते हैं सॉफ्टवेयर, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके इस तरह से कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं। तो आपको वो सॉफ्टवेयर यूज करना होगा, तभी आप इसमें इसको अपने अनुसार कस्टमाइज कर सकते हैं। अदरवाइज ये अदर सॉफ्टवेयर में नहीं हो पाएगा। तो और आपको अगर साउंड इफेक्ट का कोई और भी वेबसाइट है दोस्तों, तो ये भी बहुत बेहतरीन साइट है, freesound.org। ये एक साउंड इफेक्ट के लिए साइट है, जो कि आप यहाँ से अपने कोई क्लिप्स लगाते हैं तो जस्ट आपको थोड़ा सा कुछ आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ से आप बिना किसी कॉपीराइट के साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मैं क्लिक बटन का आप दिखाता हूँ। जैसे आप कुछ ऐसे वीडियोज में आपको क्लिक्स मिलते होंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जस्ट आपको सर्च करना है क्लिक्स, और यहाँ से आपको क्रिएटिव कॉमन्स वाले पर क्लिक करना है, जो कि बिना आपको कॉपीराइट के यहाँ से आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं। जस्ट आप यहाँ पर सुन भी सकते हैं। तो जस्ट आप यहाँ से क्लिक करेंगे, इस तरह से आप सुन सकते हैं। तो ऐसे मतलब जो साउंड इफेक्ट होते हैं, जस्ट आप यहाँ से इनको डाउनलोड भी कर सकते हैं। जस्ट आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। जस्ट आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, तो कुछ ऐसे जो आपको क्लिप्स चाहिए, साउंड इफेक्ट चाहिए, तो आप उनको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जब फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस पर डाउनलोड करेंगे तो आपको यहाँ पे लॉगिन करने के लिए बोलेगा, तो आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो आप एक बार लॉगिन कर लेते हैं, तो यहाँ से आप जितना चाहे आप यहाँ से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं अपने अनुसार अपने वीडियो में लगाने के लिए। तो ये जो हमने आपको 2 साइट बताई, बहुत ही ज़बरदस्त साइट है। आप जाकर इनको एक बार एक्सप्लोर कीजिएगा, आपको अच्छा लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, और ऐसे ही टेक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।